दोस्तों, इन दोनों भाइयों में से एक भाई हाथी को प्यार से नहलाता है और दूसरा भाई उसे खाना खिलाता है। दोनों भाई मिलकर इस हाथी की पूरी सेवा करते हैं। चूंकि हाथियों की त्वचा भैंस से भी मोटी होती है, उन्हें नहलाना एक बड़ा काम होता है। उनके शरीर को धोने के लिए बहुत सारा पानी और मेहनत की जरूरत होती है और यह कार धोने से भी ज्यादा मुश्किल है। लेकिन ये दोनों भाई को हाथी की सेवा करके परम आनंद की प्राप्ति होती है। दोनों भाइयों का यह कहना है कि जो भी इस वीडियो को लाइक करेगा और कमेंट में ओम गणेशाय नमः लिखेगा, उसे गणेश जी की कृपा तुरंत प्राप्त होगी और उसके सारे बिगड़े काम बनेंगे।